हेलो मिस्टर राजेश जी, आपका कॉल आ रहा है। कृपया करके कॉल रिसीव कर लीजिए वरना कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजेश जी, आपसे कोई बहुत ही ज़रूरी बात करना चाहता है। कृपया करके अपना ज़रा सा टाइम निकालिए ना और कॉल रिसीव कर लीजिए वरना कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजेश जी, कहाँ पे हैं आप? आपको कोई दिल से याद किया है। कृपया करके अपना ज़रा सा टाइम निकाल कर कॉल रिसीव कर लीजिए वरना कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजेश जी, मैं आपको बहुत ही देर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि कॉल उठा लीजिए वरना कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजेश, प्लीज पिक